मीशो कंपनी से एक कीबोर्ड मंगवाया था और अब इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाली है और ये नया प्रोडक्ट है। पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, उसके बाद आगे की बात हम आपको बता देंगे। पूरी वीडियो ध्यान से देखना। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग, इसके अंदर एक डब्बा और है, उसकी भी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये हमने पैकेज निकाल लिया इसके अंदर से। इसके अंदर से एक पैकेज और निकलेगा, उसके अंदर फिर बहुत ही सेफ्टी प्रूफ घर पर पहुँचाया है मीशो कंपनी ने। ये सिर्फ 460 रुपये का है। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग और करेंगे इस बॉक्स की। बहुत ही सेफ्टी से ये घर पे आए हैं। पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। इसकी अनबॉक्सिंग करने के बाद इसके अंदर एक बॉक्स और मिलेगा। प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। निकाल लिया इसके अंदर से एक बॉक्स और बहुत ही सेफ्टी से ये बॉक्स, ये हमने इसके अंदर से निकाल लिया है बॉक्स। देखो इसके ऊपर सारी जानकारी दे रखी है। प्रोडक्ट कंपनी का ये कीबोर्ड है, बहुत ही यूनिक है। इसके अंदर सब चीज़ दे रखी है। अब इसको हम अंदर से निकालने वाले हैं। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। अब इसको देखो, बहुत ही क्वालिटी बहुत ही प्रीमियम है। प्रोडक्ट कंपनी का कीबोर्ड है ये। अब इसके अंदर से एक कीबोर्ड निकलेगा। बहुत ही प्रीमियम कीबोर्ड है। अब हमारा कीबोर्ड निकल गया है। बहुत ही सेफ्टी प्रूफ, ध्यान से ये कीबोर्ड है। अब इसकी हम पन्नी हटा देंगे। पन्नी हटाने के बाद इसका लुक निकल के आएगा। बहुत ही अच्छा लुक है इस कीबोर्ड का। ये देखो, बहुत ही क्वालिटी मेटल में आता है। ब्लैक कलर इसका। देखो, ये मेड इन इंडिया है। और पीछे इसके स्टैंड भी दिए गए हैं। दो स्टैंड है इसमें पीछे। ये देखो स्टैंड, बहुत ही अच्छा स्टैंड है। अगर हम इसके बटनों की बात करें, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। ये इसकी OTG के लिए आया है। इसको हम OTG के लिए फ़ोन के अंदर भी लगा सकते हैं हम इसको। बहुत ही अच्छा है। कीबोर्ड देखो, बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है ये। इसकी क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है। इसी साइड कॉर्नर और आगे से बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का कीबोर्ड है। मेरे इस चैनल के ऊपर आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। कई भाई बोलते हैं आप वीडियो नहीं डालते। वीडियो हम हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम आपके लिए अनबॉक्सिंग की वीडियो लाते रहेंगे यूट्यूब के ऊपर। ये हमारी अनबॉक्सिंग वीडियो बहुत ही बेहतरीन वीडियो है। हमारा चैनल अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।